हेलो गाइस, मैं हूँ आई एम खली। खली नाम सुन के डर गए क्या? अपन फायर है मैं। ठीक है, कोई बात नहीं, नीचे नहीं जाएगी। नीचे आखिरी में जब मुझे कोई भी सामान नहीं मिलेगा तब जाएगी। ठीक है ठीक है, एक काम करते हो, आजा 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 आजा। तेरे लिए ही तो मैं पैदा हुआ हूँ, तेरे लिए ही तो मैं आया मैंने। और चल अबे सरक रहा, अबे सरक। ठीक है ठीक है ठीक है, चलो चलो। स्टन गन मिल गई। अब दिखा मैं। अब तू गया बेटा, आजा। ले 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 बेटा। अबे दूसरी जगह लाइक जोग्रेस करो, क्योंकि ढूंढने में बहुत मेहनत लगती है। रेंज चाहिए तो ठीक है, तो फिर बहुत टाइम लगता है गाइस मीट ढूंढने में यहाँ पे, क्योंकि फर्स्ट मीट ढूंढने में बहुत टाइम लगा था। और आप लोग वरना मीट तो बताओ, अगर मैं स्पीड रन की कोशिश कर रहा हूँ, बल्कि जितना बड़ा छोटा हो सके मैं उतना छोटा करूँगा आपके लिए। ठीक है ठीक है, मैं छोटा करता हूँ। ठीक है, एक तो स्पीड भी रोड में कर, ये इधर इधर रख दिया। मैं मेरे को की नहीं ली, पक्की नहीं ली मैंने, ग्रैप पक्की भाई हट। अब मुझे जल्दी जल्दी से सामान लाना पड़ेगा बे। यार शिट, यार गलती हो गई यार गाइस, सॉरी गाइस, गलती हो गई यार। मैं खुद स्पीड रन के चक्कर में खुद घुस गया। बट कोई बात नहीं, मैं आपके लिए ये क्या स्पार्क प्लग व्हील, आज स्टीयरिंग व्हील, आज तो स्टीयरिंग व्हील करे मस्त मजा आएगा। अबे ठीक है ठीक है ठीक है। मैंने ये खोल दिया था ना ये गेट। नहीं नहीं खोला नहीं मैंने। अब तो अभी मैं ये वाला लेता हूँ और निकल जाता हूँ। अब जल्दी जल्दी से सामान कलेक्ट करना पड़ेगा, सिर्फ सामान कलेक्ट करेंगे और बाकी का लगाने का सामान हम लोग फिर से। क्यों हिला डाला ना? ठीक रहेगा। ठीक है ठीक है, अब मैं बैठ जाता हूँ। अभी आवाज करता हूँ, इतनी आवाज करना पड़ेगा। हाँ आजा आजा ग्रैनी, ग्रैनी तुझे टकला शॉट नहीं दूंगा, तू तो मर बे। आजा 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 ग्रैंपा। आहा आहा हाय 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 होय होय। बोलो बोल। अबे अबे निकाल की दे मुझे, सिर्फ की दे। अबे की दे ना, की दे। ग्रैनी के बच्चे, ग्रैंपा के, ग्रैंपा की। चल की मिल गई। अब की मिलने के बाद दूर दूर में लगाना। बनाया था अंधेरी के, तो फिर एक बहुत लोगों को पसंद नहीं आया होगा, क्योंकि उसके अंदर गालियाँ आया बकरा। मैंने गालियाँ जल्दी से मैं पिछले टाइम जब मैं बहुत थोड़ा भी बहुत इजी हो गया यार गाइस। मुझे बुरा लग रहा है गाइस। और किसने ये अपडेट लाया मुझे एक बार बल्कि किसने ये आइडिया मुझे एक बार उसका ना भाई। सबकी औकात बता रहा मैं, अभी औकात दिखा रहा इन सबकी। कोरा रिया आजा आजा। अबे अबे बहुत हम करते ग्रैनी को मार, ग्रैंपा को मारते सबसे पहले। ग्रैंपा आजा, ग्रैंपे ओ ग्रैंपे ओ ग्रैंपे, पीछे देख पीछे देख। मैंने कहा था पीछे देख, तूने मेरी बात नहीं सुनी। मैं इधर पहले देखना चाहिए था, ये क्रूबर या आजा आजा आजा। क्रूबर लाते, क्रूबर ले लेते, क्रूबर ले मिल गया क्रूबर। अबे यार जोश में होश खो गया बेटा मैं।
वैसे भी हमारे पास और 2 डे ऑफ ग्रैनी। पहले ग्रैंपा को पेड़ा देते, जल्दी से काम करना भाई, जल्दी आ। चल चलो अब है कि नहीं टेप, पर कोई बात नहीं, करेंगे एडिटिंग्स और आज के दिन आने वाली वो वीडियो। गाइस पहले पहले मैंने 50-20 बार मेरे स्किप करा है, ये वाला गेम को 50-20 बार करा है। पहले मैंने सबसे पहला वाला स्किप था एरोप्लेन स्किप, जो मुझे सबसे ज्यादा पसंदीदा था, क्योंकि ग्रैनी को करना है एरोप्लेन स्किप। स्किप हो जाएगा वैसे, ठीक है। चलो गाइस एरोप्लेन में बैठ चुके हैं, चलो चला लेते हैं। प्लेन में नहीं होने वाला है स्केप। यस यस, बहुत अच्छा ही। अब मुझे एडिटिंग करनी है और आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी। अभी एडिटिंग करिए और उसके बाद आप लोगों को वीडियो मिलेगी। टेक केयर और बाय बाय।